और इस बीच बड़ी खबर सामने आ रही है। दिल्ली से इंडिगो संकट के बाद रेलवे का बड़ा कदम। 37 ट्रेनों में 116 अतिरिक्त कोच लगाए गए। यात्रियों के लिए स्पेशल ट्रेन की भी सुविधा। देश भर में 4 स्पेशल ट्रेनें भी चलाई जाएंगी। टिकटों की मांग को देखते हुए बड़ा फैसला। नई दिल्ली फ्लाइट कैंसिलेशन की वजह से यात्रियों को हो रही परेशानियों को देखते हुए भारतीय रेलवे ने बड़ा कदम उठाया है। उसने 37 ट्रेनों में 116 अतिरिक्त कोच लगाकर यात्रा को आसान बनाने का फैसला किया है। ये कदम 6 दिसंबर 2025 से लागू हो रहा है। रेलवे ने पूरे नेटवर्क पर यात्रियों की बढ़ती मांग को पूरा करने और पर्याप्त सीट उपलब्ध कराने के लिए ये खास इंतजाम किया है। कुल मिलाकर देश भर में 114 अतिरिक्त फेरों के साथ इन ट्रेनों की क्षमता बढ़ाई गई है। इसके अलावा 4 स्पेशल ट्रेनें भी चलाई जा रही हैं। इंडिगो संकट के बीच सबसे ज्यादा कोच दक्षिण रेलवे ने बनाए हैं। उन्होंने 18 ट्रेनों में अतिरिक्त चेयर कार और स्लीपर क्लास के कोच जोड़े हैं। ये व्यवस्था 6 दिसंबर 2025 से लागू हो गई है। इससे दक्षिणी क्षेत्र में यात्रियों के लिए सीटों की संख्या काफी बढ़ा दी गई है। तो वहीं इसके बाद उत्तर रेलवे का नंबर आता है। इसने 8 ट्रेनों में 3 AC और चेयर कार कोच जोड़कर क्षमता बढ़ाई है। ये व्यवस्था आज से ही लागू हो गई है। इससे उत्तर भारत के व्यस्त रेल मार्गों पर यात्रियों को ज्यादा सीटें मिलेंगी। रेलवे के इन सभी इंतजामों से ये साफ होता है कि भारतीय रेलवे यात्रियों की यात्रा को सुगम बनाने, पर्याप्त सीटें उपलब्ध कराने और इस व्यस्त समय में समय पर परिवहन विकल्प प्रदान करने के लिए प्रतिबद्ध है।